हमारे यहाँ एसडीएच इमरजेंसी में डॉक्टर ताराचंद जी एडमिट हुए थे परसों रात को। उस समय वो ओल्टर सेंचुरियन में थे, बेहोशी की अवस्था में, और बीपी तो मेंटेन कर रहे थे, ऑक्सीजन लेवल उनका काफ़ी कम था। उनके साथियों से जब हमने पूछा तो हमें ये हिस्ट्री मिली कि वो करीबन 4 से 8 घंटे से गाड़ी में बंद थे। प्राइमरी तौर पे हमने उनको हाइपोक्सिक इंजरी जो ब्रेन में होती है और उसका सस्पेक्ट किया और फ्री ऑक्सीजन सपोर्ट दिया, और थोड़ी देर में वो रिकवरी में आ गए थे। ऑल्टर बिहेवियर जरूर था, लेकिन वो होश आ गया था। उसके बाद हमने उनको रेफर किया और अभी वो हेल्थ सेंटर पर एडमिट हैं। कुछ लोग ये भी कह रहे थे कि उन्होंने कुछ खाया है, तो उसके लिए तो अभी फैक्चुअल रिपोर्ट आना लग रहा है।